हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रिपेयरिंग सॉल्यूशंस पर। तो आज मैं रिपेयर करने वाला हूँ मैक्सपेस कंपनी का साउंड बार 2.1 चैनल का सिस्टम है ये। और देखिए, इसका मॉडल नंबर है मैक्सपेस NB003। इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रही है, इसमें हम कोई साउंड ऑन भी नहीं करते हैं, तब भी इसके अंदर एक सरसराहट की साउंड रहती है। तो उसी को हम रिपेयर करेंगे आज, और इसमें दिखाएंगे हम किस तरह से इसको ओपन करना है। देखिए, ये हमने ऑन कर दिया रिमोट से। इसके बटन भी नहीं काम कर रहे हैं, बटन भी हम रिपेयर करेंगे, चेंज करेंगे। ये देखिए, ये देखिए, तो सरसराहट की साउंड आ रही है। तो लाइक से सुना था। ये देखिए, हमने इसमें अभी तक कोई भी कुछ भी इनपुट नहीं किया है, और बिना इनपुट किए भी इसके अंदर ही देखिए सरसराहट की साउंड आ रही है। तो इसको हम किस तरह से ओपन करेंगे, तो किस तरह से रिपेयर करेंगे, वो हम इस वीडियो में दिखाएंगे। तो चलिए। तो सबसे पहले जो इसके अंदर जितने भी यहाँ पर स्क्रूज हैं, जितने भी हमें यहाँ दिख रहे हैं, सब ओपन करने हैं। इसके बाद जो है हिडन हिडन जो स्क्रू है, वो देखिए एक इसके नीचे यहाँ मिलेगा, और एक इस साइड मिलेगा। ठीक है, ये ओपन करना है। दूसरा, फिर यहाँ साइड में से देखिए, ये फ्लैप है, इसको यहाँ पर हल्का सा इस तरह से इसको उठाना। ये आ गया। यहाँ पर दो स्क्रू है, इनको भी ओपन करना है। ये दोनों साइड से हमें ओपन करने हैं। ठीक है, ये ओपन हो गए। और फिर इसके बाद ये जो इसके नीचे था, रबड़ के नीचे दो स्क्रू निकलेंगे। दूसरी साइड भी ऐसे ही होगा। और एक स्क्रू और है, बिल्कुल हिडन है, वो कोई यहाँ मिलेगा, इस स्टिकर के नीचे। यहाँ पर देखिए, इस कोने से उठाएंगे, फिर यहाँ पर एक स्क्रू मिलेगा। तो यहाँ मिलेगा, इसको ओपन करेंगे, और उसके बाद ये हमारा यहाँ से आराम से ओपन हो जाएगा। देखिए, ये देखिए। अब इसके अंदर देखिए ये सामान है। ये ऊपर लगा हुआ है 25 वाट का, 8 ओम का। इधर टोटल लगा हुआ है। ये हमारा माइक्रो स्विच है, जो ऊपर के बटन काम नहीं कर रहे, वो हम यहाँ से चेंज करेंगे। ठीक है। ये हमारा ब्लूटूथ की चिप लगी हुई है, सर्किट है। ये हमारा HDMI का बोर्ड है। ये हमारा मेन बोर्ड है। ये हमारा सप्लाई सेक्शन है। ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पहले ही किसी ने लगता है काम किया हुआ है। यहाँ पर सारा लिक्विड पड़ा हुआ है। ठीक। ये फॉल्ट निकाल के मैं क्लियर करके बताता हूँ हमें कहाँ फॉल्ट मिला। तो फ्रेंड्स, ये हमारा सिस्टम रेडी हो गया है। इसमें हमारी जो प्रॉब्लम थी, ये हमारी PCM IC में प्रॉब्लम थी। ये हमारी PCM 1822 8 नंबर लगी हुई है ऐसी यहाँ पर। तो इसकी जो ये ऊपर वाली पिन है इनपुट की, इन दोनों पिन पे साउंड जो है, इनपुट जो है नहीं हो पा रहा था ढंग से। मतलब यहाँ से वोल्टेज से यहाँ पर इनपुट होता है ऑडियो सिग्नल, जो कि वोल्टेज नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से वो जो IC से ही निकलती है। तो हमने इस IC को चेंज करके देखा, और ये हमारा सिस्टम रेडी हो गया। ये हमारी पुरानी IC है इसकी, ये पुरानी IC है।
और दूसरा हमारा यहाँ माइक्रो स्विच चेंज किए हमने यहाँ पर तीनों। ये हमारा बोर्ड था, इस HDMI बोर्ड के नीचे वो हमारी PCM IC 1808 लगी हुई है। ठीक है, चलिए इसको पैक करता हूँ, पैक करके फिर इसका साउंड चलाता हूँ मैं। तो हमने पैक कर दिया है। यहाँ देखिए हमारा ब्यूटी आ गया है। और इस टाइम जब हम इसमें साउंड इंक्रीज या अप डाउन कर रहे थे तो इसमें बहुत तेज की सरसराहट साउंड आ रही थी स्पीकर से। ये देखिए म्यूजिक चल गया।